लेके आए हैं मिनी ट्यूब कटर, जो है गैलेक्सी कंपनी का, जो एसी का कॉपर पाइप काटने का काम आता है। इसमें आपको बहुत सारी वैरायटी मिल जाएंगी। जब हमारा पाइप आउटडोर का बिल्कुल कॉर्नर में लगा होता है तो उसमें बड़ा ट्यूब कटर कोई भी काम नहीं करता। ये बिल्कुल मिनी ट्यूब कटर है, इससे आप आराम से कॉपर पाइप को कट कर सकते हो। और अगर आपको ये चाहिए तो दिए गए नंबरों पे व्हाट्सअप करें, या रोहिणी सेक्टर 39 में हमारी शॉप है, आप विजिट करके भी ले सकते हैं। हमारे पास एसी के ऑल टूल्स अवेलेबल होते हैं, हमारे पास एसी का ऑल पार्ट्स अवेलेबल होता है। एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन का कोई भी स्पेयर पार्ट लेने के लिए आप हमारी शॉप पे विजिट कर सकते हैं। और आपको नेक्स्ट वीडियो में कौन सा स्पेयर पार्ट चाहिए ये आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। थैंक यू।